तो फाइनली जंगली कबूतर का अंडे में से बच्चे निकल गए। तो हेलो दोस्तों, तो पिछले वीडियो में आप लोगों ने देखा होगा कि हमारे किचन के ऊपर 2 जंगली कबूतर ने अंडे दिए थे। तो आज मैं चला जाता हूँ अंडे को देखने। तो फिर मैंने देखा कि इनका अंडे में से बच्चे निकल गए हैं। ये दोनों बच्चे काफी क्यूट और हेल्दी नजर आ रहे हैं। कुछ दिन बाद हमारा घर इन जंगली कबूतर से भर जाएगा। फिर मैं चला जाता हूँ अपने सारे कबूतर को दाना देने। इनको दाना देने के बाद मैं मोगली और उसके दोस्त को बाहर घूमने के लिए छोड़ देता हूँ। और ये लोग बाहर घूमने का नाम ही नहीं रहते, मैं जबरदस्ती इनको बाहर भेज देता हूँ। तो इसके आगे क्या हुआ ये देखने के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। थैंक यू।